देखिए तोला तालाब का नज़ारा और नया झूला लग गया है। देखिए यहाँ पर जो पुराना झूला था वो यहाँ से हटा दिया गया है। अभी कुछ झूले और लगने हैं, जैसे ये यहाँ पर बहुत पहले गोल वाला था वो नया लग जाएगा, आप लोग देख सकते हैं। और जो नज़ारा देखिए अब यहाँ से, ये देखिए मोर एक नंबर। ये मानो कि चरखारी में आने वाले कुछ समय में ये पूरा हमारा जो नाम पे जाना जाता है बहुत बेहतरीन लगेगा। ये रही वो झील जो कि पुरानी खंडर है, और ये रहा नौमणी का जो कि आज